आपको मेरे स्टाइल की मैगी। इसमें मैंने डाला तेल, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, इसे भुनने रख दिया। भुन रहा है और जब तक ये भुन रहा है मैं पी लेती हूँ थोड़ा सा पोमोग्रेनेट जूस। यस, तो सारे ये मटेरियल भुन गए। उसके बाद फिर थोड़ा सा नमक डालूँगी और ये इत्तू से पैकेट में इतने सारे मैगी। हाँ। तो एनीवेज़ मैं अब पानी डालती हूँ। फिर मेरे पास बेसिक मसाले हैं, मैगी के मसाले होंगे और एक्स्ट्रा मैं जिंजर पाउडर डालती हूँ और वो क्या बोलते हैं उसे, गरम मसाला, वो डालती हूँ। बस दैट्स इट। मेरी मैगी बहुत टेस्टी बनती है, बाय द वे यू मस्ट ट्राई। तो एक्चुअली ना मेरे कॉलेज में इंटर्नशिप चल रहे हैं तो बहुत थकी सी रहती हूँ, इसलिए रेगुलरली मैं पोस्ट नहीं डाल पा रही हूँ। और ये रही मेरी मैगी रेडी। ओके, बाय बाय।